बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको एक ऐसी चीज़ दिखाने लगा हूँ जो शायद ही आपने पाकिस्तान में देखी हो, और वो है फायर अलार्म डिटेक्टर। पाकिस्तान में मैंने किसी घर में, किसी शॉपिंग मॉल में मैंने फायर अलार्म डिटेक्टर नहीं देखा। इसलिए देखने में आता है कि अक्सर औक़ात शॉपिंग मॉल्स में आग लग जाती है और काफ़ी कीमती जानें ज़ाया होती हैं। वो इसी वजह से होता है कि वहाँ पर फायर अलार्म डिटेक्टर नहीं होता और आग लग जाती है, किसी को पता ही नहीं चलता। लेकिन यहाँ यूके में घरों में पानी आता हो या ना आता हो, गैस आती हो या ना आती हो, दीवारों पे प्लास्टर हो या ना हो, लेकिन फायर अलार्म डिटेक्टर लाजमी होता है। हर रूम में होता है, हर बिल्डिंग में होता है। जैसे यहाँ पर इंस्ट्रक्शन भी दी हुई होती हैं कि अगर आग लग जाती है और आप फायर अलार्म की आवाज़ सुनते हैं तो आपने क्या करना है। तो ये आप वीडियो पॉज करके सब चीज़ें पढ़ सकते हैं। तो ये चीज़ें इम्प्लीमेंट की हुई हैं यूके गवर्नमेंट ने, जिसकी वजह से यहाँ पर ऐसे हादसा ना होने के बराबर हैं। क्योंकि जैसे ही अगर कोई आग लगती है तो फायर अलार्म की वजह से सबको पता चल जाता है बिल्डिंग में कि कहीं आग लगी है, और फायर ब्रिगेड आके आग बुझा देती है।